देव की जय, सियावर रामचंद्र की जय। शिव समझाए देव सब, जनिया चरज बुलाओ, हृदय विचारहु धीर धय, सिय रघुवीर ब्याओ। तब शिव जी ने सब देवताओं को समझाया कि तुम लोग आश्चर्य में मत भूलो, हृदय में धीरज धरकर विचार तो करो कि यह भगवान की महिमामयी निज शक्ति श्री सीता जी का और अखिल ब्रह्मांडों के परम ईश्वर साक्षात भगवान श्री रामचंद्र जी का विवाह है। जिन्हें कर नाम लेत जग माही, सकल अमंगल मूल न साही, करतल होहि पधारत चारी, ते सिया राम कहाऊं कामारे। जिनका नाम लेते ही जगत में सारे अमंगलों की जड़ कट जाती है और चारों पदार्थ अर्थ धर्म काम मोक्ष मुट्ठी में आ जाते हैं। ये वही जगत के माता पिता श्री रामचंद्र जी हैं। काम के शत्रु शिव जी ने ऐसा कहा, यह विधि शंभु सुरहि समझावा, पुनियांगे बर बसहि चलावा, देवहि देखे दशरथ जाता, महामोद मन पुलकित गाता। इस प्रकार शिव जी ने देवताओं को समझाया और फिर अपने श्रेष्ठ बैल नंदीश्वर को आगे बढ़ाया। देवताओं ने देखा कि दशरथ जी मन में बड़े ही प्रसन्न और शरीर से पुलकित हुए चले जा रहे हैं। केदा साधु समाज संग मही देवा, जनु तनु धरे करहि सुख सेवा, सोहत साथ सौभाग सुत चारी, जनु अपवर्ग सकल तनु धारी। उनके साथ परम हर्षयुक्त साधुओं और ब्राह्मणों की मंडली ऐसी शोभा दे रही है मानो समस्त सुख शरीर धारण करके उनकी सेवा कर रहे हों। चारों सुंदर पुत्र साथ में ऐसे शोभित हैं मानो संपूर्ण मोक्ष सालोक सामीप्य सारूप सायोज्य शरीर धारण किए हुए हों। मरकत कनक बरन बर जोरी, देखी सो रहे भे प्रीति न थोरी, पुनि राम ही बेलो के ही हर से, नृपहि सराहि सुमन तिन बर से। मरकत मणि और स्वर्ण के रंग की सुंदर जोड़ियों को देखकर देवताओं को कम प्रीति नहीं हुई, अर्थात बहुत ही प्रीति हुई। फिर श्री रामचंद्र जी को देखकर वे हृदय में अत्यंत हर्षित हुए और राजा की सराहना करके उन्होंने फूल बरसाए। राम रूप नख सिख सौभागे, बारहि बार निहार, पुलक गात लोचन सजल उमा समेत पुरार। नख से सिका तक श्री रामचंद्र जी के सुंदर रूप को बार बार देखते हुए श्री पार्वती जी सहित श्री शिव जी का शरीर पुलकित हो गया और उनके नेत्र प्रेम आंसुओं के जल से भर गई। के कंठ दुति श्यामल अंगा, तड़त विनंदक बसन सुरंगा, ब्याह विभूषण विबुधि बनाए, मंगल सब भांति सुहाए। राम जी का मोर के कंठ की सी कांति वाला हरिताभ श्याम शरीर है। बिजली का अत्यंत निरादर करने वाली प्रकाशमय सुंदर पीत रंग के वस्त्र है। सब मंगल रूप और सब प्रकार से सुंदर भांति भांति के विवाह के आभूषण शरीर पर सजाए हुए हैं। शरद विमल विदु बदन सुहावन, नयन नवल राजीव लजावन, सकल आलोक के सुंदरताई, कहे न जाए मन ही मनु भाई। उनका सुंदर मुख शरद पूर्णिमा के निर्मल चंद्रमा के समान और मनोहर नेत्र नवीन कमल को लजाने वाले हैं। सारी सुंदरता अलौकिक है, माया की बनी नहीं है, दिव्य सच्चिदानंदमयी है, वह कहीं नहीं जा सकती, मन ही मन बहुत प्रिय लगती है। बंधु मनोहर सोहई संगा, जात न चावत चपल तुरंगा, राजकुंवर वर बाज दिखावई, वंश प्रशंसक बिरद सुनावई। माँ साथ में मनोहर भाई शोभित हैं जो चंचल घोड़े को नचाते हुए चले जा रहे हैं। राजकुमार श्रेष्ठ घोड़ों को उनकी चाल को दिखला रहे हैं और वंश की प्रशंसा करने वाले मागध भाट वृंदावली सुना रहे हैं।
कि जही तो रंग पर नाम बिराजे, गति बिलो के खगनायक लाजे। काहे न जाए सब भांति सुहावा, बाजी भेष जनो काम बनावा। जिस घोड़े पर श्री रामचंद्र जी विराजमान है उसकी तेज चाल देखकर गरुड़ भी लजा जाते हैं। उसका वर्णन नहीं हो सकता, वह सब प्रकार से सुंदर है मानो कामदेव ने ही घोड़े का भेष धारण कर लिया हो। जनु बाजु भेष बनाए, मन से जो राम हित अति हो। सोहे ही आपने भय बल रूप गुण गति, सकल सुभुवन बेमोहे ही। जगमगत जीन जराव ज्योति, सुमोति मनि मान के लगे। किंकनि ललाम लगाम ललित, बिलो किशोर नर मुनि ठगे। मानो श्री रामचंद्र जी के लिए कामदेव घोड़े का भेष बनाकर शोभित हो रहा है। वह अपनी अवस्था, बल, रूप, गुण और चाल से समस्त लोगों को मोहित कर रहा है। सुंदर मोती और मणि और माणिक्य लगी हुई जड़ा हुई जीन ज्योति से जगमगा रहे हैं। उसकी सुंदर घुंघरू हो लगी ललित लगामों को देखकर देवता, मनुष्य और मुनि सभी ठग जाते हैं। प्रभु मन सह लय लीन मनो, चलत बाज छवि पाओ। ओ भूषत ओढ़गन तड़ते घनु, जानवर बरहि न चाओ। प्रभु की इच्छा में अपने मन को लीन किए चलता हुआ वह घोड़ा बड़ी शोभा पा रहा है, मानो तारागण तथा बिजली से अलंकृत मेघ सुंदर मोर को नचा रहा है। बोले सियावर रामचंद्र की जय।